अगर आप ऐसे इंसान हो जिसको रात में नींद नहीं आती, ढंग से आराम नहीं कर पाता, तो आपको लेफ्ट नॉस्ट्रिल ब्रीथिंग का अभ्यास करना चाहिए। और यदि आप ऐसे इंसान हो जिसको दिन में भी बहुत नींद आती है और आलस बना रहता है, तो उसको राइट नॉस्ट्रिल ब्रीथिंग का अभ्यास करना चाहिए। लेफ्ट नॉस्ट्रिल ब्रीथिंग करने के लिए आपको राइट नॉस्ट्रिल को दबाकर लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस को अंदर खींचना होगा और लेफ्ट से ही बाहर छोड़ना होगा। राइट नॉस्ट्रिल ब्रीथिंग करने के लिए आपको लेफ्ट नॉस्ट्रिल को दबाकर रखना है और राइट नॉस्ट्रिल से ही सांस लेनी है और राइट से ही बाहर छोड़नी है।